अपने दिल के कुछ अरमान लिखता हूँ, दुनिया के लिए ये पैगाम लिखता हूँ। और जब जिक्र हो सच्ची मोहब्बत का, और जब जिक्र हो सच्ची मोहब्बत का, तब उठाता हूँ कलम और सिर्फ माँ लिखता हूँ। तकलीफ मुझे होती है और वो पूरी रात नहीं सोती, तकलीफ मुझे होती है और वो पूरी रात नहीं सोती, कैसे बताऊं मैं उसके बारे में, अरे यार माँ शब्दों में बयां नहीं होती। मेरी खामोशी में भी हर एक लफ्ज को पहचानती है, कि मेरी खामोशी में भी हर एक लफ्ज को पहचानती है, वो माँ ही है जो हर मंदिर में मेरी सलामती की भीख मांगती है। तेरी उंगली पकड़ के चल, फना कर दो अपनी सारी जिंदगी अपनी माँ के कदमों में दोस्तों, फना कर दो अपनी सारी जिंदगी अपनी माँ के कदमों में दोस्तों, क्योंकि ये वो मोहब्बत है जहाँ बेवफाई नहीं मिलती। कि यार मुझे बस इतना अमीर बनना है कि जैसे मैं माँ से एक रोटी मांगता हूँ तो मेरी माँ मुझे दो रोटी लाकर देती है, वैसे ही जब माँ मुझसे 500 रुपए मांगे तो कम से कम मैं अपनी माँ को 1000 रुपए दे सकूं। दुनिया में सच्चा इश्क तो केवल माँ बाप करते हैं, कि दुनिया में सच्चा इश्क तो केवल माँ बाप करते हैं, बाकी सब तो बस इश्क का दिखावा करते हैं। तेरे डिब्बे की वो दो रोटियां कहीं बिकती नहीं है, तेरे डिब्बे की वो दो रोटियां कहीं बिकती नहीं है, माँ महंगे होटलों में भी भूख मिटती नहीं है। वाह भाई वाह, कि मुझे फर्क नहीं पड़ता कि ये दुनिया मुझे क्या कहती है, कि मुझे फर्क नहीं पड़ता कि ये दुनिया मुझे क्या कहती है, मैं एक अच्छा बेटा हूँ ये सिर्फ मेरी माँ कहती है। तेरी उंगली पकड़ के चल, कि कल रात को मैं जन्नत में खड़ा था, कि कल रात को मैं जन्नत में खड़ा था, सुबह उठकर देखा तो माँ के पैरों में पड़ा था। तेरी उंगली पकड़ के, कि कुछ दोस्तों की शक्ल में आस्तीन के सांप बैठे हैं, कि मैं अब अकेला ही अच्छा हूँ, मेरी जरूरतों को पूरा करने के लिए मेरे घर में माँ बाप बैठे हैं। किस्मत में जो लिखा है वो मंजूर नहीं मुझे, कि किस्मत में जो लिखा है वो मंजूर नहीं मुझे, मैं हाथ की लकीरों से नहीं अपने माँ बाप के कहे रास्तों पर चलूंगा। तेरी उंगली पकड़ के चला, कि है एक कर्ज जो सब पर सवार रहता है, कि है एक कर्ज जो सब पर सवार रहता है, वो माँ का प्यार है जनाब, वो सब पर उधार रहता है। तेरी उंगली पकड़ के चला, तुम्हें बिस्तर पर सुलाकर वो खुद दरी पे सो देती है, माँ तुम्हारी खुशी के लिए सारे इच्छाएं तक खो देती है, वो ममता की मूरत है, अपना गुस्सा निकले तो निकले कैसे यारो, वो ममता की मूरत है, अपना गुस्सा निकले तो निकले कैसे यारो, इसलिए माँ ज्यादा गुस्से में खुद रो देती है। जो आज कलम उठा ली है तो दो बात लिखता हूँ, जो तेरे बारे में ना लिखूं तो क्या खाक लिखता हूँ, लेकिन जब जिक्र करनी हो पूरी कायनात की, लेकिन जब जिक्र करनी हो पूरी कायनात की, तो कलम उठा के सिर्फ माँ लिखता हूँ। पाँव लेने मैं गांव जा रहा हूँ, कि जल्दी बहुत है, नंगे पाँव जा रहा हूँ, और ये गाड़ी बंगला मोटर ये सब तुम रख लो, और ये गाड़ी बंगला मोटर ये सब तुम रख लो, माँ घर पर अकेली है मैं गाँव जा रहा हूँ। जिक्र नहीं होता उनका पर फिक्र आज भी होती है, कि जिक्र नहीं होता उनका पर फिक्र आज भी होती है, दूर जाने के बाद ही पता चलता है कि माँ बाप की वैल्यू क्या होती है। यार जरा सी महंगी जो माँ की दवाई हो गई, तीनों बेटों में जमकर लड़ाई हो गई, तू रखेगा इसे कल मेरे साथ थी, रात गुजरी तो माँ भी पराई हो गई, अब है बच्चे मेरे मैं भी बच्चा नहीं रहा, कि अब है बच्चे मेरे मैं भी बच्चा नहीं रहा, माँ से प्यारी तो यार लुगाई हो गई, काम धाम करती नहीं अब ये किस काम की, पहले अम्मा फिर दादी और अब ये दाई हो गई, हार रखूंगा मैं और चूड़ी तुम बांट लेना, अरे माँ के जाने से पहले तो विदाई हो गई, स्टाम्प बनवा लिए कि अब रहे ना रहे, कि स्टाम्प बनवा लिए कि अब रहे ना रहे, अरे खून से महंगी तो स्याही हो गई।